एआईसीसी निर्देश क्रमे बालेश्वर जिला भोगराई जलेश्वर बालियापाल बन्यांचल परिदर्शन करिसेंती राज्य कांग्रेस एक प्रतिनिधि दल। पूर्वतन पीसीसी सभापति जयदेव जेना, जयपुर विधायक ताराप्रसाद बाहिनीपति, वरिष्ठ कांग्रेस नेता तथा बालेश्वर सांसद प्रार्थी नवज्योति पट्टनायक प्रमुख एही टीम रे थिले। प्रतिनिधि दल भोगराई ब्लॉक सर्वाधिक क्षतिग्रस्त मनुनगर समेत अन्य गाँ बुलीथिले। एक सांबादिक सम्मेलन रे एआईसीसी टीम सुवर्णरेखा संस्कार प्रसंग उठाइथिले। उपा सरकार समय रे एही संस्कार योजना आसीथिला, हेले राज्य सरकार पक्षरु पठाइथिबा प्रकल्प रिपोर्ट रे किछि संशोधनर आवश्यकता थिबारु तत्कालीन सरकार राज्य सरकार को सानी रिपोर्ट देबा पई निर्देश दैथिले। हेले परे एही योजना को आ गुरुत्व दिया जाय नथिला बोली कांग्रेस टीम अभियोग करिछि। एहासह बन्या क्षतिग्रस्तंकु केवल रिलीफ नुहे, तुरंत चाषी को ऋण छाड़ मागणारे बिहन जोगाण एवं सार औषध इत्यादि जोगाई देबाकू सरकार निकट में दाबी रखाजिबो बोली कांग्रेस टीम कहिसंती। गस्त समय राज्य कांग्रेस मुखपात्र सुदर्शन दास, राज्य कांग्रेस कमिटीर संपादक संजीव गिरी, सत्यशिव दास प्रमुख उपस्थित थिले। बालियापाल ब्लॉकर 12टी पंचायतर 50 गाँ बन्या क्षतिग्रस्त होइथिबा बेले ए अंचल मध्य परिदर्शन करथिले कांग्रेस टीम। सर्वाधिक क्षतिग्रस्त विष्णुपुर अंचल बुली लोकंक सह आलोचना करथिले। राज्य कांग्रेस टीम सह बालियापाल पंचायत समिति अध्यक्ष विजय नायक मध्य उपस्थित थिले। जलेश्वर नामफटारे पहुंची स्थानीय लोकंक सह बन्या प्रतिकार व जल निष्कासन समस्या संपर्क में आलोचना करथिले कांग्रेस प्रतिनिधि दल। एठारे नामप ग्रामवासी एही प्रतिनिधि मंडली को 5 दफा संबलित एक दाबीपत्र प्रदान करथिले। सेहीपरि खालिना पंचायतर इकोड़ा गाँवर मां अन्नपूर्णा भागवत टुंगी निकट में एही प्रतिनिधि मंडली पहुंची बन्या दुर्गतों सह स्थानीय जल निष्कासन और बन्या प्रतिकार समस्या संपर्क में आलोचना करथिले। मानस दास पट्टनायक, सत्यसुंदर दास, कादम्बिनी राय व तुषारकांत तपस्वी प्रमुख एही प्रतिनिधि दल सह बन्यांचल परिदर्शन करथिले। एही टीम बालेश्वर रे पहुंचीबा परे प्रथमे पौरांचलर माणिखंब स्थित तलिया अंचल परिदर्शन रे जाइथिले। बन्या पीड़ितों सह आलोचना करथिले। पॉलिथिन मध्य बंटन करथिले। टाउन कांग्रेस कमिटी सभापति पद्मलोचन लेंका, देवदत्त दास, गोपनारायण दास, गौतम साहू, सरोज लेंका, प्रतिमा पंडा, जस्ना सेनापति, फातु मुस्ताफिन, मनोज महांती, बासंती नायक प्रमुख उपस्थित थिले। कांग्रेस कमिटी अध्यक्षा श्रीमती सोनिया गांधी एवं पीसीसी प्रेसिडेंट श्रीयुक्त निरंजन पट्टनायक परामर्श अनुसार ऑल इंडिया कांग्रेस कमिटी कन्स्टिट्यूट करिछि गोटे टीम हेडेड बाय श्री नरसिंह मिश्र एवं पूर्वतन पीसी सभापति वरिष्ठ विधायक एमान को लेकिन कराई एवं विभिन्न अंचल को सब पठे दि जाए समस्त ओडिशा सारा गस्त कर। आमे गतकाली परदिन गजपति जिला गस्त होता आमको जो 5टी जिला दिखाई गतकाली भद्रक में आम गोटे एक्सटेंसिव टूर करूँ जो अफेक्टेड एरिया को। आज आम बालेश्वर आसचु। बालेश्वर जदियो कृत्रिम परिस्थिति गोटे सृष्टि होती साधारण लोकों को असुविधार पकड़ापी ये जो सब जिते सब मैला ओला जहाँ सब बालेश्वर टाउन बाहर ताकू आणिकी इटी से माने एकाठी पकेबे और ये पूरापूरी ये अंचल संपूर्ण भाव में दूषित हम ताकू आख्याक न रखी या कार्य कर। तेणु आम मु श्रीयुक्त ताराप्रसाद बाहिनीपति माननीय विधायक आम जो आसीचु आमर काम है जे ये आफ्टर फ्लड आम फ्लड आफ्टर फ्लड कौन परिस्थिति है देखापी आम से अनुसार नवज्योति बाबू को जिला कांग्रेस कमिटी को जनइलु से जो जो जगह निष्पत्ति आज नहीं होल डे आम गस्त करूँ। प्रारंभिक जो कार्यटी आम देखापी आसचु ये गोटे बड़ समस्या बालेश्वर जिलापी हम आज ना भी आसंता काली हम जो कार्य से आरंभ कर। तेणु ये प्रोजेक्ट जोटा करें विरोध करुचु एवं केवल कांग्रेस दल विरोध कर साधारण लोक भी विरोध कर शिक्षाविद मैंने भी विरोध कर। ये कथा को आम ऑल इंडिया कांग्रेस कमिटी को आम रिपोर्ट रे दबू श्रीमती सोनिया गांधी को जी कमिटी करिसेंती एवं श्रीयुक्त निरंजन पट्टनायक जी पीसीसी सभापति दबू एवं श्रीयुक्त नरसिंह मिश्र को रिपोर्ट करूँ। आज आम 3टी ब्लॉक बुलू एवं जे वास्तव क्षेत्र में नवीन पट्टनायक जो घोषणा कर तो का बापा पैतृक संपत्ति नुह सरकार पैसा लोकों को टिकस आज दि जाऊँ ये का बापा पैतृक संपत्ति नुह
आमे देखू जे लोक पाखे ठीक भाव में 50 केजी चाउल पाँच ना नहीं जो मैंने क्षतिग्रस्त लोक अच्छा आमे देखू लोक यहाँ कृत्रिम भाव से फ्लडटा कृत्रिम भाव बनाटा ना वास्तव क्षेत्र यहीटा तो आम देखिल कृत्रिम आप निजे देखते कृत्रिम तैयारी कर देखते बड़ अन्याय एपरी भाव में आम चारिआडे बुलिक देखू।